आज डिनर में क्या बनेगा? वही पापा के बॉइल्ड वेजीज, जिसका ना रंग समझ में आता है और ना टेस्ट। पर मम्मी बनाते बड़ा प्यार से है ना। चल मम्मी की चमची। वो स्टीम सॉगी और बोरिंग वेजीज तो पापा शुरू करते हैं और बेचारे टॉमी को फिनिश करना पड़ता है। और पापा का बस चले तो रोज बटर चिकन और दाल मखनी मंगाते और खाते। और मम्मी पापा के बढ़ते हुए पेटू की तरफ इशारा करती रहती है ना। चलो सब आ जाओ, खाना तैयार है। बटर चिकन? आज ओकेजन क्या है? दाल मखनी भी। आज तो वेजीज भी सुपर टेस्टी हैं। ये सब कहाँ से मंगवाया? सब कुछ घर में बनाया है और वो भी लगभग 0 ऑयल में। ये यमी बटर चिकन और दाल मखनी सब कुछ लगभग 0 ऑयल में? यस। कैसे? प्रेजेंटिंग एमवे क्वीन, ये खाने में करे न्यूट्रिशन को परफेक्टली लॉक, बनाए आपकी हर डिश को यमी और हर दिन को एक स्पेशल ओकेजन। अब पापा का पेटू भी फिट और टेस्ट भी हिट और टॉमी भी खुश। एमवे क्वीन।